सिनेमा मूवी देखने बैठे, एक शरीर का दर्द लेगा तो दुखता है, फिर मैं ऐसे पकड़ के लेती हूँ। शोल्डर में भी थोड़ा है, इधर का इधर पर्टिकुलर एक जगह पे कभी कभी दुखता है। कंप्रेशन इन्फ्लेमेशन होगा तो कंप्रेस होने के बाद 48 घंटा लगेगी, 48 आवर्स। मेरा मम्मी का भी ऑपरेशन हुआ है स्पाइन का, उनको भी हुआ है ऑपरेशन, लेकिन वो ज़्यादा आधे घंटे से ज़्यादा बैठ नहीं सकते। इसको पेन है। हाँ हाँ आपके हस्बैंड का कुछ देखे सामने वाले कुछ हो गया है, ये होता है। उनका फेस देखिएगा, उसके बाद मैं आपको बुलाऊंगा, आप चेक करिए, मैं वहाँ पर टेस्ट दूंगा रिजल्ट है कि नहीं। ठीक है सर, ये देखो ना, अब मुझे तो फेस दिख रही है वहाँ पर कैसा कैसा बन रहा है। इस साइड हाँ पेनफुल है ये, हाँ आप भी फील कर लीजिए। ठीक है, करने के बाद हम आपसे खुद पूछेंगे पेन आपका है कि नहीं, क्योंकि ये सर्वाइकल में आपके कंप्रेशन है, जिसके कारण ये जो नर्व्स में आपकी रिलीफ पेन उसमें आपको लेकिन सोती हूँ ना तो ये दबता है, तभी अंदर दुखता है। रिलैक्स होना चाहिए। तो फिर थोड़ा हाँ पॉइंट जिधर हाँ दबाया उधर, इधर सेम इसी तरह। ये आपका पेनफुल है। हाँ ये ज़्यादा है। रिलैक्स हो जाइए। ठीक है, एडी देख रहा होगा वहाँ से, ये लाइव ही एडी देख रहा होगा। रिलैक्स हो जाइए। अभी बार को दिखाओ कितने हजार लाख में देख चुके। जेम्स वन लो है, जेम्स आ गया तो सब मिसप्लेस है। सब पूरा शरीर जितनी जगह पे टक आ रहा है वहाँ पे बैठ रहा है, जिस जगह पे आवाज नहीं आ रहा वहाँ पे आपका शरीर अच्छा। ये सब तो छोटी मसल्स है ना, ये कौन रहता है? ये कोई एक उंगली में जबरदस्ती ऐसे बजाने गई थी ना, कुछ पेन में अभी बीच में मैं दुखता था। हाँ मैं दुखता था। सब खत्म हो गया। ये छोटी मसल्स है, इसमें जल्दी मिसप्लेस हो जाता है। ठीक है, बड़ी मसल्स में नहीं होता है। ठीक है, अभी निकल जिस समय आपसे बात हो रही थी, फोन हो रहा था, उस समय इतना बिजी शेड्यूल था, क्योंकि दिन भर में कंटिन्यूस हर 10 मिनट में फोन मैंने ऑफ कर देता। हैदराबाद से भूखी चल रही ना। ये कहाँ का पॉइंट है? आपके सर के अंदर जितनी नर्व्स आपकी कान से, जिससे आपको आँख में देखने में परेशानी जोर पड़ता है, माइग्रेन की प्रॉब्लम होती है। जब बोलेंगे अपने कान में इसको टच करेंगे। ठीक है, कान को कंधे टच करिए। यस, गुड।
चलिए ये पेन 50 से 70% कम हो गया। अभी जब मैं इसमें कर रहा था, आपको दबा रहा था तो आपको तकलीफ हो रही थी काफ़ी। हाँ कुछ कम हुआ? अभी 60-70 जैसा लग रहा है। उतना ही मैंने किया ही अभी ना, अभी तो पूरा करना बाकी है। ठीक है, ओके। दोनों हाथ को सर से पीछे डाल दीजिए, अभी निकाल दीजिए। निकाल दीजिए। ये भी नहीं वो हो चुका है। हाथ को सर से पीछे डाल दीजिए, ऐसे थोड़ा सा खोलिएगा जब आप पीछे ये देखिए हमारा रिलैक्स, पैर नीचे, लंबी सांस लीजिए, सांस लेके छोड़िए। आइए खड़े होइए। यहाँ बराबर मिडल में दिया आपने। जी, अभी यहाँ से मैंने शुरू किया है, यहाँ पे जाएंगे, इसके बाद नीचे जाएंगे। उस साइड कान पे हाथ रखिए, ऐसे बंद करो। बस ऐसे रखिए। मेरे ऊपर रिलैक्स, पूरी रिलैक्स बॉडी को रिलैक्स। बैठिए, बहुत हल्की है इतना आपकी वजन बैठिए बैठिए। यहाँ तक आ गया? यहाँ तक लग रहा है। जी अभी नंबर बाकी है। जी, और पीछे को बैठिए। ओके, नीचे चलिए। ये है तो बहुत नहीं, ये बेटर है पहले से। हाँ अभी 50 लग रहा है। बैठिए, ओके, इधर करवट बाकी नंबर को चटनी बना दो। थोड़ा सा आगे आइए, थोड़ा सा आगे आइए, बस इसी पोजीशन में रहेगा। ठीक है, पूरी बॉडी रिलैक्स, सारी तरह कुछ कर दीजिए। रिलैक्स, रिलैक्स। आपके सर्वाइकल से लंबर तक खुल चुका है, फाइनल खोलना बाकी है। ठीक है, फाइनल हम नेक्स्ट से खोलते हैं। जी लेफ्ट,
लीजिए कसम, कोई बात नहीं। मुंबई तक आवाज जानी चाहिए। यहाँ पे पेन हो रहा है। आपके मुंबई से बहुत लोग आते हैं। वास्तव महिला नंबर में अपन फैमिली कल इनले कल 5-6 लोग कल यहाँ पे करते हो ऑपरेशन? ऑपरेशन ऑपरेशन बोले क्या बोले? ये ट्रीटमेंट के लिए आपके मुंबई से कल 5-6 लोग थे, पूरी फैमिली आई थी। जिला छोड़िएगा अपने को, आपको देखना है हो गया, ढीला छोड़िएगा। यहाँ पे ज़्यादा है। पेन है? हाँ, चिल्लाई नहीं, चिल्लाई ऐसे मजा नहीं आ रहा, पता नहीं चल रहा कैसे तकलीफ गया कि नहीं ये। हाँ, अब तो मालूम चला ना तकलीफ है कि गई कि नहीं। तो यहाँ का पॉइंट उधर है। हाँ, अभी वहीं पे पता चलेगा, अभी हम देखेंगे उधर पॉइंट बदला कहाँ गया। एकदम जलन हो रहा है। जलन होता है? इधर इधर हाँ हाँ। रिलैक्स है। उधर ये कौन सा पॉइंट था? यही का? जो आपके लंबा से जो नस निकल के पैर में जाती है, जो आपके हिप जॉइंट को जाम करती है, जिसके चलते ये चीज भारी पड़ता है। दोनों भारी उसको है। मत खोलो, आपको यहाँ पे फील हुआ होगा टक, हाँ। उल्टा हो जाएगा। हाथ का भी नस दुख रहा है। हाथ का भी नस। सब ठीक हो जाएगा। हाँ। लेटे रहिए, सर मत उठाइए। यहाँ पे पॉइंट है ना, ये दुखता है। जी, ढीला करिए, ढीला करिए। Oh my God! पूरा अपना इन्फ्लेम, ये देख रही है, Ouch! ये चीज तो देख रही है ना, हाँ। ये पूरी इन्फ्लेम्ड है आपकी सियाटिक नर्व। हाँ। है? Oh my God! कैसे आप चलती बैठती है, हमको तो समझ में ताकि हो रहा है। इस कंडीशन में आप कैसे चलती फिरती है। बहुत तकलीफ है। बहुत अच्छा लग रहा है।
गले की नर्व है आपकी। हाँ ये पॉइंट। हाँ तो सोच लो ताजी बाबा इतने इन्फ्लेमेशन में इतना चलती फिरती कैसे है? अभी सब ध्यान नहीं होने लगा था। चलिए पूरी कोशिश करता हूँ करने का। हाँ इधर बहुत दुखता है। यहाँ से तो अभी साइटी का कभी कभी पेन आता है। ये सियाटिका ही है, आउच। यह सियाटिक नर्व ही है आपकी, जो सियाटिका आपको है। हाँ पेन था नीचे। ये ना यहाँ पर टक टक ये टक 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 कर रहा ना, जितना भी ये जो वाला जगह है सब इन्फ्लेम है। तो अपने शरीर में ध्यान देना चाहिए। ये पॉइंट में दुख रहा है। थोड़ा सा लंबी सांस लीजिए मैम, छोड़ दीजिए। लंबी सांस हाँ लीजिए मैम, यहाँ बहुत दुखता है। लंबी सांस लीजिए, छोड़ दीजिए।
हाँ ये दोनों जगह नीचे ऊपर हाँ नीचे दिया स्टार्ट लंबी सांस लीजिए, छोड़ दीजिए। माय गॉड मैडम आ रही हवा निकलती रखिए। अगर ऐसे आप 2-3 बार करा रहे ना आप पूरी लंबी सांस लेके छोड़िए। यस गुड। ओके सीधा आइए मैम, फेस ऊपर करिए, टर्न बैक, फेस अप। सीधा ऊपर करिए। और नीचे आइए थोड़ा सा। करेक्ट। घुटना मोड़िए, दोनों पैर मोड़िए, कमर उठाइए। ओके पैर से रखिए। इधर बराबर है कि और आगे ले देना नहीं ऊपर ही जाए, नीचे आइए। रखिए रखिए सीधा सीधा। ठीक है आपको मेरा है ना, आपको पेट कर दीजिए, पेट पे यस। लंबी सांस लीजिए मैम, छोड़िए यस आइए गुड यस रिलैक्स लो ले लो ये बस धीमे धीमे जवान जान पाने दीजिए। सारी रीड करिए टक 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 गुड्डी। लंबी सांस लीजिए, धीमे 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 सांस आने के अंदर। कमर को उठाइए, सर उठाइए, लंबी सांस लीजिए 5 बार। जान वापस आने दीजिए ऊपर से। ऊपर गई देख के आई ना सब लोग को। यही इसका सीक्रेट है। आपको मालूम चला होगा आपकी पूरी रीड कटी यहाँ से टक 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 पूरी यहाँ तक फ्रंट बैक लेफ्ट राइट ऊपर नीचे सारी रीड कटी एक एक राइट। और अभी इधर ये हो जाएगा प्रोग्रेस हो चुका, अब बस इन्फ्लेमेशन कम होना बाकी है। वो आपका इन्फ्लेमेशन जो अंदर पहले से आपकी चोट जो है इंजरी जो पहले से है, उसमें स्वेलिंग पहले से उस जगह मैंने खोल दिया, लेकिन स्वेलिंग तो पहले
लिया इसका इंफॉर्मेशन वो 48 आवर्स लगेगी। इसको आप बचाना आपके हाथ में, ठीक है। ये गलेगा करने के बाद आपकी कंडीशन जस्ट लाइक न्यू बॉर्न बेबी, ठीक है। आपको समझ आया ना, ऊपर जाके स्वर्ग जाके भगवान को देख के आए मालूम चला आपको एक्सीडेंट। इसमें आपका ब्रेन स्पाइनल कॉर्ड सबको हम एक संग पंप करते हैं, जैसे मोबाइल रिबूट करते हैं, कंप्यूटर रिबूट करते हैं, वो बन के आपको पड़ेगा पूरा नया, हर चीज़ नई, पूरी ब्लड फ्लो करते हैं। 3 दिन आपको पूरा रेस्ट लेना। लेकिन हम कल ही बॉम्बे जाएंगे तो सिटिंग होगा फ्लाइट में। चलिए फ्लाइट की सिटिंग तो वेरिएबल है, वो कल तो और उसके पहले 3 घंटे पहले यहाँ से 8 बजे से निकले 2 बजे पहुँचेंगे घर पे। अब देखिए अब ये तो आपकी प्रॉब्लम है, मेरी प्रॉब्लम मैं बता, क्योंकि ये करने के बाद 3 दिन पूरा रेस्ट, फुल बॉडी रेस्ट, क्योंकि आपकी बॉडी कंडीशन जस्ट लाइक न्यू बॉर्न बेबी। छोटे बच्चे पैदा होता है उसको हिला नहीं सकते, खड़ा नहीं कर सकते, बैठा कुछ बस निकाले रेस्ट। 3 लीटर पानी कंपलसरी आज से पूरे दिन का 2 वीक पूरे दिन का 3 लीटर पानी कम से कम पीना, ज़्यादा उतना पीना, नहीं तो पूरी जॉइंट्स में आपको पेन आएगा। इतनी जो शिफ्ट की है, जो सालों से पड़ी थी यहाँ पे, मैंने टक करके यहाँ कर दिया है, जगह बदल गई। जो ये रगड़ती है उसमें इन्फ्लेमेशन होता है। पानी पिएंगी रिहाइड्रेट रहेगा, ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। 2 वीक आप कंटिन्यूस 3 लीटर पानी पीना है। और कुछ एक्सरसाइजेज मैं बता रहा हूँ, आप इनको रिकॉर्ड करेंगे कि गलती से आप गलत ना करें या भूलें नहीं, ठीक है। क्योंकि ये जो आपकी रीढ़ की हड्डी सीधी हो गई है, ये जब तक ऐसे नहीं होगी ये परमानेंट नहीं जाएगा, ठीक है। उल्टा हो जाएगा। तो मोबाइल में ना हाँ रिकॉर्ड करिए। थैले में रखो मेरे रिकॉर्डिंग करा करने का मोबाइल में में आधा एक लीजिए क्या ये चैन में नहीं करना